अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एम के ऑफिशियल में खुश आमदीद। तो टाइटल से आपको पता चल गया होगा कि वीडियो में आज हम जानने वाले हैं कि पजीज पैरट्स में हम मेल और फीमेल का डिफरेंस कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारे साथ बने रहिएगा। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों मैं आपको ऐसी ट्रिक बताने जा रहा हूँ जिससे आपको आसानी बजीज पैरट्स के अंदर मेल और फीमेल का डिफरेंस मालूम कर। नोज़ का कलर ब्लू है यानी कि ये अडल्ट मेल बजी है, और इसी तरह अडल्ट फीमेल की नोज़ का कलर वाइट होता है। तो दोस्तों ये कैसी ट्रिक है जिससे आप आसानी बजीज पैरट्स में मेल और फीमेल का डिफरेंस मालूम कर सकते हैं।